छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से हावड़ा जाने के लिए गीतांजलि एक्सप्रेस, जिसका गाड़ी संख्या 12,859 है। ये ट्रेन प्रतिदिन सुबह 6 बजे छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से रवाना होती है। ये ट्रेन वाया दादर सेंट्रल, कल्याण, इगतपुरी, नासिक रोड, जलगांव, भुसावल, मलकापुर, शेगांव, अकोला, बनेरा, वर्धा, नागपुर, भंडारा रोड, गोंदिया, राजनांदगांव, दुर्ग, रायपुर, बिलासपुर, रायगढ़, झारसुगुड़ा, रोरकेला, चक्रधरपुर, टाटानगर, खड़गपुर, संतरागाछी के रास्ते अगले दिन दोपहर 1:50 पर हावड़ा जंक्शन पहुंचती है। रेलवे संबंधित जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें।